हाय एवरीवन लास्ट नाइट मु कहबी जोड़ा कि 26 तारीख दिन 26 मार्च 2026 भुवनेश्वर रे कटक भुवनेश्वर आखपाख एरिया में प्रबल मात्रा वर्षा हुए जहाँ को आम कहे नॉर्वेस्टर विंड स्पीड लगभग 30 ରୁ 40 किलोमीटर एंड पीक 50 किलोमीटर छुला केबे आम कहीपर से टाइम्स भितर ए कुआपथर माड़ हुए हेवी टू हेवी रेनफॉल हुए ट्राफिक जाम्स हुए आप देखिपे भुवनेश्वर इमेज मुझे ये गतकाली इमेज मु कहूँ दैट मीन 26 तारीख मु 27 तारीख वीडियोस अपलोड करुँची राइट। तो ये देखिपारे ट्राफिक जाम रही एंड बड़ बड़ गछ पड़ी आम कह पड़ जाइए तो ट्राफिक समस्या देखाई जो अंडर पासेस रही दैट आर फ्लडेड अंडर पासेस फ्लड हो जाइए बहुत जगह आम देखा मिले कि गाड़ी बंद हो जाऊँगी तो ये वाटर लगिंग कंडीशन दैट मीन्स देखो कि जदि आम टिके भी एक्स्ट्रा रेनफॉल हो जाऊे ना तो ट्राफिक परिस्थिति आम कह सहर कि हाउ आवर अर्बन एरियाज आर सस्टेनेबल से आमको देखा मिल एंड दिस इज हाउ आम कहीपर तो ये सब गछ वगैरह उपड़ी पड़ुची उपड़ी पड़ोनी भी कहीं गचर चारिपटे तो आम खोलिकी माटी नहीं गले एंड तार चेर भी कटा होगा गछ जो कम हो रोड कम हो तो तार ओबियसली आम कह तार स्ट्रेंथटा वीकेन हो जाए एंड दैट इज द रीजन फॉर द अपरूटिंग एंड ओबियसली आम कह कि रेनफॉल आउ विंड स्पीड जिते हम अपरूटिंग हम बिकज वेट बढ़ी गचर मिल्ट रेजिस्टेंस बढ़ीगले से कौन कर जहाँ भी हो से आम जाना देन आम देखा कुआपथर वर्षा हुए तो भुवनेश्वर काली जदि आम देखा जमी आम इवन मु कह रसुलगढ़ पंचेश्वर एरिया एपट रिजन कुआपथर शायद बाकी मैंने भी एक्सपीरियंस करते जमती कि मुझे एक्सपीरियंस करी तो ये जो मार्च 26 भुवनेश्वर कैपिटल सिटी एक्सपीरियंस दैट मीन्स कह एब्रॉट इंटेंस वेदर जोटा कि आम कालबैशाखी कहे जहाँ को नॉर्वेस्टर कहे आम या कौन कहे कालबैशाखी नॉर्वेस्टर ये जो कालबैशाखी नॉर्वेस्टर मुझे जहाँ को कहूँ ये काफ़ी तबाही मचाए ये साधारणतः आम मार्च रू नहीं कि जून मस जाए होता है साधारणतः मुझे कहबी ये मार्च टू जून मस जाए होता है तेणुक ये टाइम आमर जो खासकर मुझे भुवनेश्वर माने चिलिका भी नहीं जातु बेटर आई वुड से चिलिका ठू नहीं कि पूरा आमर मयूरभंज जोटा रहा ये जो एरिया मतलब साउथ ऑफ चिलिका डज नॉट अफेक्ट ता द्वारा बेसी अफेक्ट हुए ना जो आमर नॉर्वेस्टर होची जहाँ को आम कालबैशाखी बोली कहूचे ये जो कालबैशाखी ये कौ एरिया को अफेक्ट करता है कि आम जो ओडिशार मु कहबी सबुठ अधिक अफेक्ट होता है बालेश्वर मयूरभंज केउझर भद्रक जाजपुर कटक ये जो एरिया में कहीपर खोर्धा एंड भितर आड़ को जब मुझे कहबी तुम सुंदरगढ़ कथा नहीं अनुगुल कथा नहीं ढेंकानाल कथा नहीं राइट ये एरिया में हमको कौन देखा झारसुगुड़ा ये रीजन से देखा दैट मीन्स आम कह कोस्टल ओडिशा चिलिका ठू नहीं कि नॉर्थ को एंड सेंट्रल एंड वेस्टर्न पार्ट ऑफ ओडिशा जोटा मुझे कहबी महानदीर नॉर्थ को दैट इज व्हाट नॉर्थ ऑफ महानदी जो पटे महानदी आसी संबलपुर है कि तार नॉर्थ को ये जो एरियाटा काफी इंपैक्टेड होता है एंड खास कर जदि सबुठ अधिक इंपैक्टेड होता है मयूरभंज एंड बालेश्वर सबुठ अधिक इंपैक्टेड हुए केउझर मयूरभंज एंड बालेश्वर इंपैक्टेड होते तापर जदि आम देखा भद्रक ये सब रिजन्स आमर आसी थाए जहाँ भी हो तो आज टे डिटेल डिस्कसन आम कर पूरा देखा केमी नॉर्वेस्टर फॉर्मेशन होची तार कैरेक्टरिस्टिक्स कौन होची तार फीचर्स कौन होची तार पॉजिटिव कौन तार नेगेटिव कौन बाकी जो लोकल विंड्स रही इंडिया ताकू डिटेल डिस्कस करवा तो गोटे पूरा सेशंस मु नहीं यहाँ मुझे देखी कि 26 दैट मीन्स गतकाली जोटा भुवनेश्वर नॉर्वेस्टर हुए कालबैशाखी हुए तार जो तांडव रची से पूरा कैपिटल सिटी क्विकली टर्निंग इनटू द डार्कनेस पावर कट चारिड़े देखा जाता तो डार्कनेस होता इंटेंस रेनफॉल्स हमको देखा हेलस्टोन्स आम देखे हेलस्टोन्स इन सेवरल एरियाज रे हेलस्टोन्स जोटा कि आम देखिपर एंड आई हैव मतलब एक्सपीरियंस दैट जदि आम विंड स्पीड केते आमर देखा 30 to 40 किलोमीटर था बट के 50 छूला विंड स्पीड जब आम देखा तो ये थिला भुवनेश्वर जोटा मुझे 26 रही दैट मीन्स मार्च 26 ऑफ मार्च 2026 हालत आम कहीपर जोटा कि ये देखिपर तार ठीक आप देखा आईएमडी जोटा रही 27 तारीख दिन आईएमडी कौन देखते देखो 27 तारीख दैट मीन्स आम 27 मार्च 2026 आईएमडी देखते कि कौटी हेलस्टोन हबार अच्छी चांसेस सो हियर इज द एरिया जोटी आप देखिए हेलस्टोन हबार चांसेस अच्छी खासकर मुझे कहबी आमर झारखंड रही बिहार रही वेस्ट बेंगल्स सिक्किम्स आसाम ये रीजन रे हेलस्टोन हबार चांसेस अच्छे आम कहीपर एंड हॉट एंड ह्यूमिड वेदर ये देखिए हॉट एंड ह्यूमिड प्रिविल करने जाऊँगी राइट
नो वार्मिंग जदि आम कह जमीक दिल्ली वगैरह आम कह दिस वेस्टर्न कोस्ट एंड दिस आर नो वार्म सेमती किसी वार्म कंडीशन देखा जाऊना बट बी प्रिपेयर्ड जोटा येलो कलर आप देखिए बी प्रिपेयर्ड सॉरी बी अवेयर एंड जोटा आम ऑरेंज कलर रही बी प्रिपेयर्ड रही तो बी प्रिपेयर्ड दैट मीन्स ये जो ऑरेंज कलर रही है बर्तमान डेंजर जोन रही दे आर गोइंग टू बट आम कह रिसीव फ्रिक्वेंट जोटा नॉर्वेस्टर बा आम कालबैशाखी हवा को जाऊँ बोली यहाँ दिखाई अप टू केबे आम जा ये हूँ 27 28 एंड 29 मार्च में दि जाए दैट मीन्स आम 27 28 एंड 29 मार्च जोटा केम कह ये प्रेडिक्टेड जोटा बा प्रेडिक्शंस कर आईएमडी तार व्हाट अर्ली वार्निंग जारी कर खास करी कहते कि 27 मार्च आईएमडी सेट्स दैट अरुणाचल प्रदेश असम मेघालय ड्यूरिंग द 27 टू 29 कथा नहीं नागालैंड मणिपुर मिजोराम्स 28 मार्च कथा नहीं जातु तो ये सब जो रीजन्स कह खास करके हेल्थ स्टोन्स एंड कुआपथर कालबैशाखीर तांडव देखा पारे तेणु जब भी मतलब खास करी कुआपथर ये जो रोचे कालबैशाखी जोटा आम कहे नॉर्वेस्टर कहे ये दिन सेकेंड हाफ्रे देखा जाए दैट मीन्स आफ्टर 2 PM बिफोर ये हम ना नो वे साधारणतः आम कह 12टा पर सब दिन 12टा एंड दैट बी 2 दुईटा दिन दुईटा से अप्रोक्सिमेटली 2टा ରୁ 4टा भितर यहाँ होता है ये सब मन रख 2टा ରୁ 4टा भितर होता है बिकज ऑफ द इंटेंस हिटिंग बिकज ऑफ द इंटेंस लो प्रेशर इन दैट टाइम कारण दिन 2टा बेले आमर दिन हाइस्ट टेम्परेचर ऑलवेज रिकॉर्ड्स एट द 2 PM सो दैट इज द रीजन्स आम कहीपर right so here is some of the images देखिपर कि कालबैशाखी जोटा आसता है नॉर्वेस्टर some of the intense images comes from here you can see how the lightnings these are the horizontal lighting vertical है पर horizontal है पर so these are the lightnings so that means हम कहबा जेतरो कालबैशाखी आसुची बा नॉर्वेस्टर आसुची ता सहित से एमती लाइटनिंग नहीं कि आसी थाए थंडरस्टॉर्म्स लाइटनिंग हेलस्टोन गस्टी विंड हैवी टू हैवी रेनफॉल्स फॉर 1 and 2 hours मैक्सिमम्स तो ये जो तांडव से रचे ना सो दिस इज वन काइंड ऑफ आई एम कहबा लोकल रेन बट दैट कॉजेस ह्यूज डैमेज टू द व्हाट इंफ्रास्ट्रक्चर्स खास करी मु कहबी हाउसिंग जो टाइल हाउसेस रही एडजस्ट घर सब रही क्षति पहुँचाए चाल घर जो मैंने रही क्षति पहुँचाए तो ये वर्ष आम कालबैशाखी कथा देखिले तांडव फास्ट आ पूर्व टर्नाटो मयूरभंज मुझे कही टर्नाटो मयूरभंज सी काफ़ी क्षति कर मयूरभंज एरिया में देखी इवन 5-6 जन लोक जीवन चाहिए शह शह घर आम कह डैमेज कर तो जहाँ भी हो तो दिस काइंड ऑफ ओवरकास्ट कंडीशंस आपको देखा एंड दिस इज द कलकत्ता सिटी इमेज आप देखिपारे दिस इज हाउ वर्टिकल लाइटनिंग दिस इज हॉरिजॉन्टल लाइटनिंग आम देखा क्लाउड टू क्लाउड और दिस इज क्लाउड टू ग्राउंड आम कह तो लाइटनिंग इधर दिस इज डेंजरस ये बहुत डेंजर होता है कारण ये क्लाउड टू ग्राउंड मार्च जोटा वर्टिकल लाइटनिंग आम कही दिस वर्टिकल लाइटनिंग इज वेरी डेंजरस बिकज दैट विल क्लेम्स और दैट विल व्हाट क्लेम द लाइफ जदि that may claims the like wildlife paper human life paper but here you would not have claiming of life would not be there because this is what horizontal lighting as this horizontal lightings would not cause the death okay so चलो फिर देखते हैं हाँ ये कोठी है को एरियाज रहता है प्रथम कथा ये नॉर्वेस्टर जोटा मुझे कहली नॉर्वेस्टर हूँ प्री न दिस नॉर्वेस्टर बा जहाँ को कालबैशाखी कहूचे ये हूँ गोटे प्री मॉनसूनल रेन ये हूँ गोटे कौन प्री मॉनसूनल रेन कोठी होता है आम कह जोटा ये जो रीजन जोटा मुझे कहली नॉर्वेस्टर आमर नॉर्वेस्टर कौटी होता है मुझे तुमको देखा दूसरी तुमको नॉर्वेस्टर जब मुझे कहबी कि वेयर एक्जाक्टली द नॉर्वेस्टर फॉर्म्स इन दिस रीजन राइट in this region this is the region if I take Chilica here from this region so this would be the region right this would be the region that is impacted through the what I mean कहबा नॉर्वेस्टर that means this would be North Odisha northwestern Odisha this would be what northwestern Odisha if I take North Odisha and northwestern Odisha right this part of Odisha this part of Odisha that means I would say north of Chilica I would say north of Chilica including Bihar you will have what Bihar कथा नहीं जानतु सिक्किम कथा नहीं जानतु आसाम कथा नहीं जानतु WB कथा नहीं जानतु झारखंड कथा नहीं जानतु तो दीज रीजन्स रे हमको कौन होता है नॉर्वेस्टर काफ़ी ये होता है तो खास कर आम कहबा आर फॉर्मेशन हबार रीजन हूँ हीटिंग ऑफ छोटनागपुर प्लेटू बट व्हाट हीटिंग ऑफ छोटनागपुर प्लेटू the heating of Chotnagpur plateau is the main reason for the formation of the what I mean kahiba Norwester or the Kalbaisakhi because that create intense low pressure due to the intense summer condition as this create the low pressure obviously the winds from here and the wind from here the wind from here so that leads a temporary what hame front formation
a temporary front formed in these regions, and this cool and humid, this would be what I am kahiba, here would be the cool air mass come from here, this would be cool and this would be warm, this would be what, warm and humid, warm and it would be humid one. So this warm and humid and these are the cool air, this cool air mass jethra asuchi, when they meet matlab readily meets over the Chotnagpur plateau and in this region khas kari ame kahiba, so that jethra cool and dry air mass comes from this region and the warm and humid air mass come this region, kaiki because of the low pressure in this region, as this region convert into low pressure, jethra ye region ta low pressure hai, obviously that will attract the air mass from this way and from this way also, from all the directions. This would be warm and moist and this would be cool and I am dry, so that leads to a test I am gote choto and short I am front formation kotha, kon kotha se front formation kotha, and because of that front formation I am suddenly updraft of the air mass, suddenly what will happen, the updraft of air mass that will cause what, formation of cumulonimbus clouds and other kind of clouds, but dominant cloud is going to be cumulonimbus cloud, the dominant cloud will be there, it would be vertical updraft of the air mass, and that will lead to the what, sudden the thickness of cloud goes on and it goes on, thickness of clouds, and when the thickness of cloud goes on and goes on, that will produce lightning and thunderstorms, because for the lightning and thunderstorm we need the thickness of the clouds more, so that within the cloud there would be what current, there would be convection current will form, that current with what forms, and because of that current some positive and negatives jota me koche what, the positive and negative energy will exchange, that will produce the lights and thunderstorms हमें कही परिबा, तो ये जो reasons है था, तो छोटनागपुर plateau चित्र हमें कहीबा ये low pressure रे convert है था, so that the warm and humid air mass जोटा Bay Bengal आसीबो, and हमें कही परिबा जोटा तमरा cool and drier air mass हमें कहीबा जोटा higher altitude खास कर Himalayan region रो जोटा आसुची, so that will lead to the what, front formation हमें कही परिबा. So because of the front formation, there would be cumulonimbus clouds will forms, and that will resulted into the heavy rainfall, short term heavy rainfall, gusty wind, lightning, thunderstorms, everything that will be associated with it. Right. So now the formations, that was I would say the formation. So this would be your formation, how it forms. So this is the formation. Now what would be the key features? See, key feature first of the region where exactly it forms. It forms in the parts of I would say the north, northwestern and the coastal, north coastal I would say, what I put not to say north coastal, from the Chilika to up to आमे Baleshwar जो coastal regions रही, but साधारणतः मु कहबी आमे कहबा जो मु स्टार्टिंग रो कहि जेमति आपनकर मयूरभंज कथा नै जानतु, केउझर कथा नै जानतु, सुंदरगढ़ कथा नै जानतु, अनुगुल कथा नै जानतु, आप ढेंकानाल कथा नहीं जानतु, कटक कथा नहीं जानतु, खोर्धार खास कर भुवनेश्वर साइड कथा नहीं जा, ये जो रीजन सब रही आम कहीपर बालेश्वर भद्रक दे आर वुड केन्द्रापड़ा दे वुड बी इंपैक्टेड आम कहबा जगतसिंहपुर एज वेल, तो ये इंपैक्टेड होता है पुरी ऑल्सो सम पार्ट्स ऑफ पुरी एज वेल, तो ये आम कह पुरी इंपैक्टेड होता है, बट ज़्यादातर आम जी देखा कटक ये मैंने अधिक इंपैक्टेड होता है, तो ये एरिया में कहबा देन सीजन जोटा मु आपन को कहितल कि इट्स अ प्री मॉनसूनल, दैट मींस मार्च टू जून और मे, जून रे साधारणतः एते हुए नहीं, इट वुड बी बेटर टू से मे, मार्च टू मे आई वुड से मे 20 मे 20 दैट वुड बी राइट, होल ऑफ मे रे भी हुए नहीं, मे 20 जाए आम कहि परिबा, मे 15 मे 20 मैक्सिमम मे 20-25 जाए ही थाए, then time it would be afternoon, mostly time के तरह था, ये जो timing था that would be mostly 2 to 4 pm, mostly what I would say the timing जो थी मुझे भी that would be mostly 2 to 4 pms, it would be what 2 to 4 pm, mostly that would be 2 to 4 pm. Why? Because 2 pm at the 2 pm the temperature on the surface, that means the earth surface temperature that reaches the highest, because the temperature, the day's highest temperature is always recorded at the 2 pms, like the day's cool temperature is recorded at the 4 am in the morning, early morning. So likewise, so this is the time, appropriate time for the formation and the low pressure there would be what, because of intense low pressure that forms over the Chotnagpur plateau that attracts the air mass from the different what sides. Obviously, if the low pressure will be forms in the center, so the air mass from the nearby region that will move and that will rush into that center, but into that center, and that leads to formation of temperate front formation, and because of the front formation what will happens, obviously the warms, the moist air mass that will move off, causing the fronts, causing the formation, condensation will happens, there would be thunderstorm, lightning, everything will happens in a certain span of time.
What would be the characteristics? The characteristics, if I comes to the characteristic, it would be sudden onset, as I said, gusty wind will be there, and sometimes the wind speed that reaches, though it's not 100 kilometers, I would not say, sometimes that can. So as the word here is written can, so that could be, so I would not have any kind of questions on that. But for me is that 30 to 40 and sometimes what it could be 50 kmph, that would what kmph. So this is, I would say, uh, this is what per hour ଯଦି ଆମେ କହିବା 50 kilometers, ସାଧାରଣତଃ ଆମେ କହିବା 30 to 40 kilometers, I would say what from 30 to 40 kilometers, or sometimes it may reach to what 50 kilometers. That is how this is so what I mean damaging as well. Heavy rainfall that will associated with heavy rainfall, thunderstorm, lightning, and sometimes I mean hailstone, as it was reported on the 26th of what March 2026 in Bhubaneswar yesterday itself. I am talking about ସେଇଥିରେ ଆମକୁ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା. What would, how the formation we have already talked. What would be the impact? We will have positive and negative impact. The positive impact is that even যদি ଆପଣ ଜାଣିଥିବେ କି this time this is the शायद जो आम कह जो आम समर सीजन रो फास्ट रेनफॉल, किंतु पूरा डिसेंबर गला आपंकर जी डिसेंबर जनवरी फेब्रुआरी वर्षा है, सो दैट जो वाटर बडीज गुड़ा रही एंड द एग्रीकल्चरल जो क्रॉप्स रही जहाँ जी रेनफॉल दरकार से रेनफॉल पाई पार ना. सो दिस इज गुड. आम ये कहवा द जो कल्टिवेशन जो मैंने कर खास कर मुख्य राइस जूट सुगर केन कथा नहीं चाहतु, ये जो मैंने कि आम कह जो मैंने जायद क्रॉप्स करुँच से सब. बट हाँ हेलस्टोन जदि होगा तो आपको वाटरमेलन कथा नहीं चाहतु, बेटर गार्ड्स कथा नहीं चाहतु, जिते गार्ड्स फैमिली रही दैट ऑल वुड बी राभेस्ट, दैट ऑल वुड बी राभेस्ट. जदि यहाँ हेलस्टोन होगा दैट इज गोइंग टू राभेस्ट एवरीथिंग, सो दैट वुड बी ह्यूज नेगेटिव इम्पैक्ट. And see, rainfall is good, that does not mean it will be associated with gusty winds of 30-40 kilometers. If the wind speed is 20, 10, 15 within 30 kilometers, that is good, and rainfall is good, but not hailstone. Hailstones is no way is good for the agriculture, because that will damage the crop, that will what damage the crop. So this is how you have to remember. Negative, as I said, that will have what life threatening, loss of life, lightning karibo, thunderstorm karibo, property, breaking the glasses of cars, bikes, breaking the tiles of the roofs, and the thatched house that would be blown away, right? ये सब मध्य हमको देखा जाए. These would be the negative parts, will be the uprooting the trees, electric cut will be there, darkening nights, the what darkened nights, and especially in the rural area, who will comes to the at the night, who will comes to repair that where somewhere is broken or what cut off हम कही परिबा किछि बेछि. तो रूरल एरिया खास कर कौन होता है डार्क एंड लाइट पीपल्स बट दे स्पेंड द डार्क एंड नाइट्स होल नाइट से एमती हो पाए कि पूरा डार्क रे स्पेंड करके पड़े. नेक्स्ट डे पता चले इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट लोक आसिक सजाड़ुचे, इलेक्ट्रिसिटी आसूँ कोटी कोटी 2 दिन खंडे भी न आसीपे. सो दिस काइंड ऑफ ऑल्सो आम कह इकोनॉमिक आउटडोर इकोनॉमिक एक्टिविटीज विल बी ऑल्सो that would be impacted, which is काफ़ी difficult हम कहवा ताको रोकिबा, as we have experienced many times. Even last year in Mayurbhanj, it was hundreds of home, I would say, hundreds of homes that got damaged because of the what huge hailstones. The hailstones, they were pretty, I mean what pretty much of dangerous. That was, it was experienced in Mayurbhanj last year. I am saying that means I am saying of 2025 the hailstone that Mayurbhanj experienced, one of the worst the decades in the decades that Mayurbhanj have ever experienced in that kind of or that sort of hailstone. जो हम कहबा जोटा लास्ट ईयर हेतला मयूरभंज रे बहुत सारा घर डैमेज करिछि, गाड़ी प्रॉपर्टी एवरीथिंग दैट कम डैमेज जब ही थो. सो दिस इज आम कहबा डिस्कस करूचे. नाउ व्हाट वुड बी द अदर लोकल विंड्स इन इंडिया. द अदर लोकल विंड्स जमती आप लू जोटा आम कहते इट वुड बी आपन पंजाब हरियाणा कथा नहीं जंतु यूपी दिल्ली अप टू बिहार से आम देखिपर सेमती मैंगो सावर प्री केरला कर्नाटक तमिलनाडु देखा दैट इज व्हाट भारम्स और महू जहाँ को आम कहे दिस इज ये हमको वेस्टर्न इंडिया देखा सी ब्रीज देखा लैंड ब्रीज एंड कालबैसाखी जोटा कि कहे बारदुई सीला इन आसाम रे कहुए. सो दीज आर ऑल्सो द लोकल विंड्स, राइट. ये लोकल विंड्स रही. तो आम पूरा डिटेल्ड डिस्कसन्स करदे, राइट. ये पूरा आम डिटेल डिस्कसन्स करदे आज तार फॉर्मेशंस आर कैरेक्टर्स कौन रही. जो तुमको कैरेक्टर पचारूँ यू हैव टू राइट व्हाट तार विंड स्पीड्स कौन रही, केते बेले होची, को सीजन रे होची, राइट. तार दिस इज कैरेक्टर मीन्स व्हाट हाउ डज इट बिहेव, केमती बिहेव करूँ. आई होप तुमको जो सेसनटा भल लगी डेफिनेटली कमेंट करेंगे, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे. हाँ
इफ यू वांट्स दिस पीपीटी जदि तुम को पीपीटी दरकार जॉइन माय टेलीग्राम चैनल ओएस मेंटर मोर जो टेलीग्राम चैनल रही ओएस मेंटर को जॉइन कर दियो एंड स्टडी आईक्यू रो जो टेलीग्राम चैनल अच्छी ताको जॉइन कर पारे सो राइट see you in the next video till then thank you everyone wish you a very happy Ram Navami to all of you thank you everyone jai jagannath